Hi everyone, a very good morning to everybody. How are you all doing? I welcome you to Launchpad Education Punjab. As you all know ki apa regular revises de utte jinne bhi MCQs are important sare topics de solve kar rahe hain, be it polity, geography, environment, modern history, bahut sare already lectures ho chuke hain, theek hai? Aaj the lecture thoda ja special hai, thoda ja different hai because we are going to cover all the important socio-religious reform movements. जिहड़ी मॉडर्न हिस्ट्री विच रही है, ठीक है जी. सारी मूवमेंट्स असी स्टेप बाय स्टेप कवर करते जावांगे, कौन फाउंडर रहा, किस साल च फाइंड होईयां सीगियां, की पर्पस सीगा. ओके, वी विल बी डूइंग ऑल द इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज. दैन अगेन आईएएस पीसीएस बैचेस हैव ऑलरेडी स्टार्टेड. यू कैन स्टार्ट योर प्रेपरेशन विद दिस अवर चैनल एंड यू कैन अटेंड द डेमो क्लासेस. तुसी पेड बैचेस विच ज्वाइन कर सकते हो. डेमो क्लासेस अटेंड करके यू कैन डिसाइड वॉट इज़ बेस्ट फॉर यू, राइट. ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਕੁਝ ਟੋਪਿਕਸ ਹੀ ਯੂਟਿਊਬ ਸੈਸ਼ਨਸ 'ਤੇ ਲੈ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ. ਸਾਰੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੋਪਿਕਸ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਸੋਸ਼ਲ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਰਿਫੋਰਮ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਐਨ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟੋਪਿਕਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਬੈਚਸ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਕਵਰ ਕਰ ਸਕੋ ਇਗਜ਼ਾਮ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ. ਸੋ ਮੂਵਿੰਗ ਔਨ, ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਲੈਕਚਰ ਜਿਹੜਾ PDF ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਲਾਂਚਪੈਡ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ. ਐਂਡ ਇਫ ਯੂ ਡੂ ਨੋਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਮਿਸ ਐਨੀ ਅਪਡੇਟਸ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਲਾਂਚਪੈਡ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ all important handles say Instagram, Facebook, Telegram. Okay, a very good morning to everybody. Budh Singh, Manjeet, Avneet, Sakshi, Radhika, Bhavna, Rolly, aidan lag raha as if I am meeting you all after a long time. Anyway, start karde hain first MCQ de naal. Who among the following founded the Namtari movement? Baba Dayal Singh, Baba Ram Singh, Mahmood Hasan, Jagat Mitra. ਆਂਸਰਸ ਕੁਇਕਲੀ ਦਿਓਗੇ ਸੋ ਦੈਟ ਅਸੀਂ ਲੈਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਕਸੀਮਮ ਨੰਬਰ ਆਫ MCQ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਈ ਹੈ. ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚੋਂ ਲਰਨ ਕਰਕੇ ਜਾਓ. ਸੋ ਸਟੇ ਅਵੇਅਰ ਇਨ ਦ ਇੰਟਾਇਰ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨਸ ਆਈ ਵਿਲ ਟਰਾਈ ਟੂ ਆਸਕ ਯੂ ਐਂਡ ਯੂ ਟਰਾਈ ਟੂ ਲਰਨ ਦ ਥਿੰਗਸ. ਓਕੇ ਏ ਓਕੇ ਐਨੀ ਮੋਰ ਆਂਸਰਸ? ओके, बी, वी हैव गॉट जस्ट वन करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज बी. बाबा राम सिंह वॉज द फाउंडर ऑफ दिस मूवमेंट, अगेन निरंकारी मूवमेंट, ठीक है जी. Then, moving on to the next question. Okay, it is Baba Ram Singh. B is the correct answer. Moving on to the next question. The Parsi Reform Movement, Rehnumai Mazya Dhasanan Sabha, jinu apa Religious Reform Association vi kehne aa, inu kis saal vich, it has been founded in which year? 1859, 1851, 1879, and then 1861. Options tode samne hai, go on and mark the answers. Parsi Reform Movement, Rehnumai Mazdhayasan Sabha, it was founded in 1851. ਮੇਨ ਪਰਪਸ ਕੀ ਸੀ? ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਬਿਲੀਫ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਰੀਸਟੋਰ ਕਰਨਾ. ਓਕੇ, ਕਰੈਕਟ ਆਂਸਰ ਟੂ ਦਿਸ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ ਬੀ, 1851. ਓਕੇ, ਮੂਵਿੰਗ ਔਨ. ਓਕੇ, ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ. ਵਿਚ ਆਫ ਦ ਫੋਲੋਇੰਗ ਇਜ਼ ਕਰੈਕਟਲੀ ਪੇਅਰਡ? ਬੰਗਾਲ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਬੈਨਿੰਗ ਸਤੀ, ਇਹ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਾਲ 1830 ਵਿੱਚ. ਦੈਨ ਸ਼ਾਰਦਾ ਐਕਟ, ਇਟ ਹੈਪਨਡ ਇਨ 1939. Special Marriage Act 1955 and then Hindu Succession Act 1956. Jinni bhi important acts hai unnu tusi match karna hai respective years de naal kis kis saal ch hoyi si. Go on. Yes, founder was Baba Balak. Yes, Manjeet Singh, absolutely correct. Lekin sade kol option ch nahi siga, lekin apa certain books vich jada apa succession di gal karde hain, then we talk about Baba Ram Singh. Theek hai ji, I hope a doubt toda clear ho gaya hoega. Moving on. ਕਰੈਕਟਲੀ ਪੇਅਰਡ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਨੋਟ ਮੂਵਮੈਂਟ ਕਿਹੜੀ ਐਕਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਕਿਸ ਕਿਸ ਸਾਲ 'ਚ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਕਰੈਕਟ ਪੇਅਰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਮੈਚਡ ਹੈ.
डी हिंदू सक्सेशन. ओके हिंदू सक्सेशन वॉज इन 1956. ओके बाकियां दा ईयर दस दो फिर इफ दिस इज ओनली द करेक्ट वन मैच्ड. बंगाल बैनिंग ऑफ सती किस साल विच हुई सी एंड कौन एसोसिएटेड है सती बैन दे नाल. शादा एक्ट 1929 विच वॉज रिलेटेड टू द एज ऑफ चाइल्ड मैरिज. करेक्ट. ओके बेंटिक बेंटिक इज एसोसिएटेड विद द बैनिंग ऑफ सती. विलियम बेंटिक का नाम एसोसिएट होंगे बैनिंग ऑफ सती दे नाल. करेक्ट. ओके देन स्पेशल मैरिज एक्ट इट वॉज इन 1954. ओके करेक्ट. ठीक है जी मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट और स्टेटमेंट्स इज करेक्ट विद रेफरेंस टू सिंह सभा मूवमेंट. सिंह सभा मूवमेंट के नाल रिलेटेड करेक्ट स्टेटमेंट की है. इट एम्ड फॉर मॉडर्न एजुकेशन फॉर द सिख. इट वॉज फॉर्म्ड टू काउंटर द प्रोलेस्टलाइजिंग एक्टिविटीज इन सिख बाय हिंदू रिवाइवलिस्ट. थर्ड स्टेटमेंट अकाली मूवमेंट वॉज ऑफ शूट फॉर दिस मूवमेंट. यानी कि समवेयर अकाली मूवमेंट जी सी दैट वॉज रिस्पोंसिबल फॉर दिस ऑफ शूट मूवमेंट. दैन ऑल ऑफ द अबव सिंह सभा मूवमेंट द मेन रीजन की सिगा और मेन पर्पस ऑफ सेटिंग अप ऑफ सिंह सभा मूवमेंट. ओके इट वॉज अराउंड 1870s जी है मूवमेंट स्टार्ट हुई सी. ठीक है वट वॉज द एम ऑफ दिस मूवमेंट. इट वॉज फॉर मॉडर्न वैसटर्न एजुकेशन फॉर सिख. सिख जड़े है उन्होंने मॉडर्न वैसटर्न एजुकेशन प्रोवाइड की जाए. दैन अकाली मूवमेंट जी सी दैट वॉज द मेन ऑफ शूट रीजन वाई दिस हैपनड. ओके डी इज द करेक्ट आंसर. मूविंग ऑन अगले क्वेश्चन पर चलते हैं. हु अमंग द फॉलोइंग इस्टैबलिशेज द मुक्ति मिशन इन पुणे. हूँ जिन्होंने मुक्ति मिशन बारे पहली बार सुने वो भी हाथ खड़े कर लो. पुणे विच मुक्ति मिशन किने इस्टैबलिश किया सी. पंडित रामाबाई स्वामी दयानंद सरस्वती सावित्री बाई फूले एंड देन वी हैव दिस ज्योतिबा फूले और ज्योतिबा राव फूले. गो ऑन ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू. जिन्होंने पहली बार सुने वो भी दस दो. ओके वंदना सेज डी. ओके आई थिंक प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर है. ओके ओके ए आंसर आया है फर्स्ट. राधिका अवनीत एंड रॉली हैव आंसर्ड करेक्ट. पंडिता रामाबाई जड़ी है इन्होंने सेट किया सी मुक्ति मिशन पुणे विच. मेन एम की सिगा ए मिशन नू सेटअप करन दा जड़ी विमेन है उन्हां दी एजुकेशन. ठीक है विडो विमेन नू किवें सपोर्ट किया जाएगा ए ए इस ए सारे जड़े फंक्शंस है वो परफॉर्म करेगी मुक्ति मिशन विच वॉज सेटअप अंडर पंडिता रामाबाई. ओके जी मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. 1898 सेट की गई. नेक्स्ट हु अमंग द फॉलोइंग इज पॉपुलरली नोन एज लोकहितवादी. ज्योतिबा फूले पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर गोपाल हरि देशमुख देन एम जी रानाडे और महादेव गोविंद रानाडे. लोकहितवादी किनू किया जाता है. सिंपल क्वेश्चन आई डोंट थिंक ज़्यादा किसी एक्सप्लेनेशन की रिक्वायरमेंट है. गोपाल हरि देशमुख. अमन सेज डी. ओके आंसर टू दिस क्वेश्चन इज सी. गोपाल हरि देशमुख नू पॉपुलरली की किया जाता है लोकहितवादी. ओके मूविंग ऑन विच ऑफ द फॉलोइंग इज एसोसिएटेड विद यंग बंगाल मूवमेंट. यंग बंगाल मूवमेंट नाल किदा नाम जोड़िया जाता है. हियर आर द ऑप्शन डेरूजियो मित्रबंधु नेटिव मैरिज एक्ट एंड देन बैथून स्कूल. यस पेन नेम लोकहितवादी. करेक्ट अवनीत. प्रभजोत कौर हैज आंसर्ड करेक्ट फॉर द प्रीवियस क्वेश्चन. ओके यंग बंगाल मूवमेंट हेनरी विवियन डेरोजियो. ओके करेक्ट. लेटर रेडिकल थॉट्स करके इन्होंने एक्सपेल कर दिता सी जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे थे. ठीक है एंड देन ही स्टार्टेड यंग बंगाल मूवमेंट. ओके वेरी नाइस. नेक्स्ट क्वेश्चन हु अमंग द फॉलोइंग इस्टैब्लिश्ड तत्व बोधिनी सभा इन 1839 एट कैलकटा और न्यू कोलकाता. केशव चंद्र सेन देवेंद्रनाथ टैगोर राम मोहन रॉय एंड देन वी हैव इस सविनाथन शास्त्री.
तत्व बोधिनी सभा वॉज सेटअप बाय किने स्टार्ट की थी सी? ओके, केशव चंद्र सेन. ओके, देन वी हैव बी, बुद्ध सेज बी दैट देवेंद्रनाथ टैगोर ने एस्टैब्लिश की थी सी. ओके, मेन पर्पज की सी रैशनल आइडियाज नू स्प्रेड करना. इट वॉज बाय देवेंद्रनाथ टैगोर. तत्व बोधिनी सभा के तहत राजा राम मोहन रॉय के जिन्हें भी आइडियाज सके उन्हें प्रोपोगेट किया गया सीगा. राइट, दिस वॉज अ रैशनलिस्ट मूवमेंट. ठीक है, रैशनलिज्म किमें डिवेलप होएगा वो मेन एम सीगा इस मूवमेंट का. किस साल च सैटअप हुई सी? अगेन दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि नाल नाल देखते जाओ किहड़े साल च सैटअप की गई सी, कितने सैटअप की गई सी एंड किन्ने की सी. ओके, तत्व बोधिनी सभा 1839 कैलकटा बाय देवेंद्रनाथ टैगोर. मूविंग ऑन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्टली मैच्ड? ब्रह्मो समाज रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट सी, प्रार्थना समाज भी रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट सी, अलीगढ़ मूवमेंट रिफॉर्मिस्ट एंड आर्य समाज रिफॉर्मिस्ट. नॉट करेक्ट, गो ऑन. दो तरह की मूवमेंट सी, रिवाइवलिस्ट एंड रिफॉर्मिस्ट. रिवाइवलिस्ट मूवमेंट्स ऐसा सी जी चेंज नहीं लैके आना चाहदियाँ सी. इन्हों का मेन एम की सीगा कि असी हिस्ट्री नू रिवाइव करिए, जो भी पुराने किसी भी रिलीजन विच कास्ट विच कस्टम्स है रिचुअल्स है वो सारे नू असी रिवाइव करिए. वेर एज रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट जी सी रैशनलाइजेशन की तरफ जा रहे थे कि सानू रिलीजन्स नू किवें रैशनलाइज करना है. ओके, यू से दैट आर्य समाज वॉज अ रिवाइवलिस्ट मूवमेंट. ओके, करेक्ट, वेरी गुड, गुड टू सी. आर्य समाज जी है रोंगली मार्क्ड है, दिस वॉज अ रिवाइवलिस्ट मूवमेंट. ठीक है जी. ओके, अलीगढ़ मूवमेंट दे लीडर कौन सी गए? हु वॉज अ लीडर ऑफ अलीगढ़ मूवमेंट? क्वेश्चन फॉर यू ऑल, गो ऑन. 10 seconds आंसर दिया करो जब कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछा मैं. हु वॉज द लीडर ऑफ अलीगढ़ मूवमेंट? येस, स्लोगन वॉज गो बैक टू वेदास. करेक्ट, गो ऑन, क्विक आंसर्स एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू. सैयद अहमद खान. ओके, प्रार्थना समाज ब्रह्मो समाज का मैं नहीं पूछना, इट्स वेरी ईजी. प्रार्थना समाज किने फाइंड किया सी? ओके, येस करेक्ट सर सैयद अहमद खान, प्रार्थना समाज. इट्स क्वेश्चन फॉर यू ऑल, क्विक फटाफट आंसर्स दो. वंदना रौली, प्रभजोत अवनीत. करेक्ट, आत्माराम पांडुरंग. करेक्ट, वेरी नाइस. मूविंग ऑन, विच अमंग्स द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट? ऑप्शंस, कार्नोन दास मूल जी ही स्टार्टेड सत्यार्थ प्रकाश इन 1852 टू एडवोकेट विडो री मैरिज. विडो री मैरिज नू एडवोकेट करन लई सत्यार्थ प्रकाश जेड़ा इट वॉज सैटअप. दैन एज ऑफ कंसेंट जड़ी है इट केम अप इन 1891 विच फॉरबेड द मैरिज ऑफ गर्ल्स बिलो द एज ऑफ 12, यानी कि 12 साल तो घट वाली जी फीमेल्स है उत्थे एक कैप लगा दिता सी कि वो मैरिज ऑफ नहीं कीतियां जा सकदियां. देन शारदा एक्ट एंड चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट फर्दर इनक्रीज द मैरिजेबल एज ऑफ बोथ बॉयज एंड गर्ल्स. देन बैथून स्कूल वॉज अ फ्रूट ऑफ अनपावरफुल विमेन्स एजुकेशन मूवमेंट. हियर आर द ऑप्शंस, जिन्हें भी स्टेटमेंट्स तुहानू दे रखे है दे आर रिलेटेड टू चाइल्ड मैरिज एंड विमेन एजुकेशन. सो मॉडर्न हिस्ट्री चंगी तरह कवर की होएगी तो यू विल बी एबल टू आंसर दिस. ऑप्शंस ओनली ए एंड सी आर करेक्ट, ए बी सी आर करेक्ट, ऑल आर करेक्ट, ओनली बी इज करेक्ट. क्विक टेक अ मिनट, फटाफट आंसर्स दो. वी हैव टू कवर मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस. वेटिंग फॉर योर आंसर्स. आई थिंक बी एंड सी तो तुम कह ही सकते हो कि करेक्ट ने. What about D and A? Your guesses are most welcome. Why is the speed gone so slow? Answer to this question is C. All the statements are correct. Okay. Only B. No, C is correct. Sari statement jariya hai. Correct hai A, B and C. Bethune school was a fruitful
women education movement, women the education, Bethune School is most important and famous. Jadon assi modern history vich women the education de bare padde hain ki women the education de outcomes ki rahe hai, this was one of the outcome that Bethune School jada hai set up kita gaya si women education layi. Rest all statements are correct. I hope B and C statement to tuhanu pata hi hovegi ki Sharda Act vich ki hoya si, then age of consent act, the saal bahut important hai and provisions bahut important hai ki hoya is saal vich. Okay ji, moving on, next question. Which amongst the following is correct? Pandit Ishwar Chandra Vidyasagar jede hai oh women the education de naal associated hai, theek hai. Second statement, Arya Samaj crusaded for disintegration of Hindu society into Maryad subcaste aimed at fourfold division and upholding rights of even the lower caste. Again, lower caste de upholding rights nu save karan di gal kiti gayi hai. Then initiatives to open temples for lower caste jada hai, that was done by the rulers of Indore, Devas and Travancore. Ambedkar founded All India Harijan Sabha 1932. Hun statements padh ke lag raha hoga kitna complex question hai, lekin read the options. Only A, B, C are correct. A, B, C are correct. Sorry, only A and C. Then all are correct. Only D is incorrect. सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा अगर तुम ऑप्शंस देखोगे तो यर ऑल इंडिया हरिजन सभा किने फाउंड की थी, हु फाउंडेड दिस ऑल इंडिया हरिजन सभा, अनटचेबिलिटी नू इरेडिकेट करने लिए, डी इज इनकरेक्ट, फोर्थ स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, गांधी करेक्ट, आंसर टू दिस क्वेश्चन इज डी, ओनली डी इज इनकरेक्ट, दैट इज हु वॉज द फाउंडर, दैट वॉज महात्मा गांधी, अनटचेबल्स नू उन्होंने राइट्स प्रोवाइड करने लिए, ठीक है जी. होपिंग दिस इज क्लियर. स्टेटमेंट्स बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लग रही थी लेकिन इजी, ऑल इंडिया हरिजन सभा पर सबने पढ़ी हुई ऑलमोस्ट. ओके, मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग अबाउट ब्रह्मो समाज इज करेक्ट? इट प्रोपोगेटेड मोनोथिज्म, अपोज्ड इनकारनेशन, मेडिटेशन एंड सेक्रीफाइसेस. It was against existence of priestly, idolatry, superstition, sati and sought for reforms in Hindu society. यानी कि Hindu society विच reforms किदा आनगे उदी गल करदा सी ब्रह्मो समाज. Options 1, 2, both and then neither. Very simple question. Basics है ब्रह्मो समाज बारे, founder कौन रहे हैं ब्रह्मो समाज दे, you all know. Quick, both the statements are correct, absolutely correct. ठीक है जी, both A and both 1 and 2 statements are correct. Okay, अगर तुम्हें explanation दी required है then do tell me. I don't think कि ब्रह्मो समाज very basic part है. Moving on, which of the following about धर्म सभा in Calcutta correct? धर्म सभा in Calcutta बारे correct statement की है. M.G. Ranade was its founder. It emerged to counter Brahmo Samaj. Brahmo Samaj nu counter karan vaste dharm sabha jehdi hai oh set up kiti gayi si. It aimed at protection of orthodoxy, condemned radical and liberal reforms and help in the spread of western education. Hanji Buddh Singh ji, PDF jehda tuhanu sade telegram channel te mil jayega, launchpad education punjab. ठीक है जी, गो ऑन. धर्म सभा कैलकटा दे बारे करेक्ट स्टेटमेंट, एम जी रानाडे दे फाउंडर रहे हैं. इट एमर्ज टू काउंटर ब्रह्मो समाज एंड देन ब्रह्मो समाज दे अगेंस्ट काम कर रहे सी. ओके, ए इज रोंग, दिस मीन्स कि दूसरी एंड तीसरी स्टेटमेंट करेक्ट है. ओके, कौन है दे फाउंडर? आंसर इज सी, 2 and 3 स्टेटमेंट करेक्ट है. याद रखियो धर्म सभा जड़ी है ब्रह्मो समाज नू काउंटर करने लिए बनी सी. ब्रह्मो समाज यूज टू प्रोपोगेट कि असी वेस्टनाइजेशन लैके आनी है, रैशनैलिटी लैके आनी है, वेरस धर्म सभा जी सी ऑर्थोडॉक्सी प्रोटेक्ट कर रही थी. इस तरह ये ब्रह्मो समाज के ऑपोजिट काम कर रही थी काउंटर करने लिए. ओके, हु वॉज द फाउंडर? राधाकांत देव करेक्ट, वेरी गुड. मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन अबाउट देवबंद स्कूल ऑफ इस्लामिक थियोलॉजी. Which of the following is correct? A, एक revivalist movement सी
whose religious teachings ਇਹ ਇੰਟਰਪ੍ਰੇਟ ਕਰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਇੰਟਰਪ੍ਰੀਟੇਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਬਾਊਟ ਦ ਇਸਲਾਮ ਫਾਰ ਮੋਰਲ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਅਪਲਿਫਟਮੈਂਟ ਇਟ ਵੈਲਕਮਡ ਦ ਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇਹਨੇ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਹ ਵਨ ਆਫ ਦ ਮੈਨੀ ਫੀਚਰਸ ਮੈਨੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫੀਚਰਸ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਆਈ ਐਨ ਸੀ ਦੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਰ ਇਨ ਫਰੰਟ ਆਫ ਯੂ 1 2 both and then we have is neither one nor two Deoband School of Islamic Theology one only okay anyone else more answers do we have more answers सोचने जाना टाइम लगाओगे द टाइम निकल जाएगा आंसर इज सी बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट एक तो रिवाइवलिस्ट मूवमेंट सी हिंद रिलीजियस इस्लामिक दी जड़ी मॉरल ट्रेडिशंस है मॉरल रिलीजियंस है उन्हें दी अपलिफ्टमेंट करनी उन्होंने रैशनैलिटी की तरफ लेके आना ईवन इफ तुसी नहीं पढ़िया कि आई एन सी नू सपोर्ट कर रहे हैं नहीं अ लिटल बिट वाइल्ड गैसेस असीं लगा सकते हैं कि ये रैशनलिज्म नू प्रमोट कर रही है लिबरलिज्म इस्लाम विच प्रमोट कर रही है तो आई एन सी दी फॉर्मेशन नू वेलकम करेगी ठीक है ऑफकोर्स पता होना जरूरी है लेकिन यू कैन मेक गैसेज यू कैन नॉट नो एवरीथिंग सर्टन पॉइंट ऑफ टाइम तो बाद थोड़ी इंट्यूशन काम करनी चाहिए है किसी एग्जाम आंसर कितना मार्क करके आना है ठीक है जी ओके मूविंग ऑन इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन कैलकटा इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन एट कैलकटा वॉज फाउंडेड बाय आत्माराम पांडुरंग गोविंद रानाडे आर जी भंडारकर केशव चंद्र सेन इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन एट कैलकटा किने फाउंड की सी हु वॉज द फाउंडर ऑफ दिस एसोसिएशन आत्माराम पांडुरंग गोविंद रानाडे एम जी आर जी भंडारकर एंड देन केशव चंद्र सेन केशव चंद्र सेन डी आंसर है वंदना एंड राधिका हैव आंसर्ड गुड आंसर इज डी केशव चंद्र सेन वॉज द फाउंडर ऑफ इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन ओके जी आई होप दिस इज क्लियर पब्लिक ओपीनियन चाइल्ड मैरिज द इशू जड़ा है इन्हें रेज किया सीगा ठीक है जी मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन अबाउट आर्य समाज फाउंडेड इन बॉम्बे करेक्ट स्टेटमेंट दसो इट वॉज फाउंडेड बाय दयानंद सरस्वती ओरिजिनली कॉल्ड नरेंद्र नाथ इट एजर्टेड हिंदू फेथ ओवर अदर रिलीजन्स विद इन रिवाइवलिस्ट फ्रेमवर्क रिवाइवलिस्ट फ्रेमवर्क सीगा लेकिन ये की कर रहे थे हिंदू फेथ नू इस्टैबलिश करने की कोशिश कर रहे थे डिनाउंस राइट्स ब्राह्मिन सुप्रीमेसी आइडोलेटरी एंड सुपरस्टिशंस देन अंडर दिस दयानंद एंग्लो वैदिक दयानंद एंग्लो वैदिक डी ए वी स्कूल्स वर इस्टैब्लिश्ड ऑप्शंस 1, 2, 2 एंड 3 एंड देन वी हैव इज ऑल ऑफ द अबव रीड द स्टेटमेंट्स केयरफुली ओके राधिका ओके रॉली सेज फर्स्ट स्टेटमेंट इज रोंग की रोंग है जी फर्स्ट स्टेटमेंट दयानंद सरस्वती ने तो फाइंड किया सीगा आर्य समाज वट इज रोंग मैनू तो ठीक लग रही है फर्स्ट स्टेटमेंट गो ऑन मूल शंकर करेक्ट ओरिजिनली हिज नेम वॉज मूल शंकर नॉट नरेंद्र नाथ मूल शंकर कि नाम से ओरिजिनल इफ यू कैन टेल मी देन डी ए वीज वर सैट अप अगैन गो बैक टू वेदास द इन्हों का कम सिगा ओके हैप्पी सिंह जी सत श्री अकाल जी ओके नरेंद्र नाथ वॉज विवेकानंद करेक्ट गुड वेरी गुड मूविंग ऑन Who founded Deccan Education Society in Pune? M.G. Ranade, V.G. Chibdonkar, G.G. Angarkar and then all of the above. Go on. Want your answers? Deccan Education Society. Narendranath Vivekanand, correct Radhika, correct. Okay. Dasso ji, who founded Deccan Education Society? डेकन एजुकेशन सोसाइटी की किवें एजुकेशन जड़ी है वो कंट्रीब्यूट करेगी अगर अपनी सोसाइटी नू वेस्टर्न
तरफ लेके जाना है, वेस्टर्नाइजेशन लिटिल बिट करनी है, रैशनलिज्म लेके आना है अपनी कंट्री विच. ओके सी ओके आंसर टू दिस क्वेश्चन इज डी सी ए वाले सारे सही सी. आंसर इज ऑल ऑफ द अबव आर एसोसिएटेड विद डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी. मेन एम की सिगा कि डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी विच प्रोपोगेट किया गया है किमें अपना एजुकेशन सिस्टम हेल्प करेगा रैशनैलिटी लेके आने विच सोसाइटी विच एंड वेस्टर्नाइजेशन लेके आने. ठीक है जी, ए सी वाले सारे करेक्ट है. आंसर इज डी ऑल ऑफ द अबव. ठीक है जी, गुड मॉर्निंग नितिश. मूविंग ऑन, द सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी बॉम्बे. अगेन आई एम सेइंग मैं कोशिश साड़ी कोशिश है कि असी अगर एम सी क्यू कर रहे हैं, अगर सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स जो लाइव ले रहे हैं तो मैक्सिमम जिन्ना हो सकता है कवर करिए. दैट इज़ वाई क्वेश्चन दे विच एडिशनल इन्फॉर्मेशन इंक्लूड की गई है. ठीक है, इनू भी याद करते जाओ. सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी बॉम्बे विच सैटअप की गई सी बाय हूम. ऑप्शनस जी के देवांधर, देन रामाबाई राणाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, देन धोंदू केशव कारवी. क्विक आंसर्स आर एक्सपेक्टेड. गोपाल कृष्ण गोखले. ओके सर्वेंट्स इंडिया सोसाइटी ट्राइबल्स दी कंडीशंस नू किवें इंप्रूव किया जाएगा एंड सर्वेंट्स इंडिया सोसाइटी जड़ी है इंडिया में जड़ी कॉन्स्टेंट फेमाइंस हो रही सीगियां उदे उत्ते भी जो दे रीजन सीगे लोगों नू अवेयर करवा रही सी. ओके ओके मोस्ट ऑफ यू आर गिवन द करेक्ट आंसर. वेरी नाइस. नेक्स्ट अबाउट इंडियन विमेन एसोसिएशन किथे सेटअप की गई सी इन मद्रास इन 1917. कर्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स दी. ठीक है, सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट. एनी बेसेंट फाउंडर सी, मेन पर्पज सीगा इंडियन विमेन नू अपलिफ्ट, इंडियन विमेन दी अपलिफ्टमेंट करना. हियर ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू, वन टू बोथ एंड देन वी हैव इज नीदर. गो ऑन. इंडियन विमेन्स एसोसिएशन रेगुलर कॉन्फ्रेंसिस भी जड़ियाँ हो सगियाँ वो इंडियन विमेन एसोसीएशन के तहत कंडक्ट कीतिया जा रही सगियाँ. ओके सो हु वॉज द फाउंडर एंड वट वॉज द परपस बी. ओके सी बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. राधिका इज गिवन द आंसर. बाकी सारे प्लीज टेक पार्ट इन द सैशन, डू नॉट जस्ट साइलेंटली वॉच द सैशन. तो ही सैशन फ्रूटफुल रहेगा अगर तुम पार्ट लोगे इंटरैक्शन विच. आंसर इज सी बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. इंडियन विमेन एसोसिएशन फाउंडर एनी बेसेंट एंड मेन पर्पज अपलिफ्टमेंट ऑफ इंडियन विमेन. ओके स्टे अवेयर, एंड ऑफ द सेशन 2 मिनट की रिविजन करांगे. आई विल बी आस्किंग द क्वेश्चंस. नेक्स्ट, इन विच ईयर हिंदू विडो री मैरिज एक्ट वॉज पास्ड. हमने उन्हें किया और नो आप हिंदू सक्सेशन एक्ट किया 1856, 1858, 1859 एंड देन वी हैव इज 1862. गो ऑन. हिंदू विडो री मैरिज. एक क्वेश्चन होर तुहाडे लई है, साल दे नाल नाल ए भी दसो कि किदी गवर्नरशिप दे अंडर हिंदू विडो री मैरिज एक्ट पास कीती गई सी. किदी गवर्नरशिप दे अंडर दिस एक्ट वॉज पास्ड. यर एब्सोल्यूटली करेक्ट है. आई जस्ट डिस्प्ले द आंसर. 1856 इज द करेक्ट आंसर. गो ऑन. कैन यू टेल मी लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड कैनिंग, हु? लॉर्ड कैनिंग करेक्ट. वेरी गुड. फर्स्ट विडो री मैरिज नू लीगलाइज जड़ा है कैनिंग दे अंडर ही किया गया सी. राधिका इज आंसर्ड डलहौजी. नाउ हियर डलहौजी दे टाइम पीरियड दे अंडर दिस एक्ट वॉज ड्राफ्टिड. ठीक है, पास कदों किया गया सी, पहली बार कदों इनू कंडक्ट किया गया सी, लीगलाइज किया गया सी, दैट वॉज अंडर लॉर्ड कैनिंग. ओके मूविंग ऑन. ओके, इंडिया के कि सोशल रिफॉर्मर है जोड़े एसोसीएटड है विडो री मैरिज के नाल. काफ़ी सारे सोशल रिफॉर्मर्स पढ़े है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन रॉय, एम जी राणाडे. इन्हों विचों कौन है जो विडो री मैरिज के नाल एसोसीएटड है, विच सोशल रिफॉर्मर? आंसर्स तुसी देंगे. मूविंग ऑन, द प्रार्थना समाज वॉज इस्टैबलिश्ड इन बॉम्बे. अगेन बॉम्बे विच एस्टैबलिश किया गया प्रार्थना समाज. इन विच ईयर? 1898, 1889, 1867 एंड देन 1876.
ईश्वर चंद्र विद्यासागर, सोशल रिफॉर्मर, मोस्ट प्रोमिनेंट कैंपेनर विडो री मैरिज दे हिंदू विमेन दी एजुकेशन दे हिंदू विमेन नहीं एजुकेशन दे विमेन दी कि मैं विमेन नू अपलिफ्ट किया जाएगा. मोस्ट प्रोमिनेंट कैंपेनर सी ईश्वर चंद्र विद्यासागर. ठीक है जी. ओके, व्हाट इज द करेक्ट आंसर? प्रार्थना समाज. ओके, इट वॉज फाउंडेड इन बॉम्बे इन 1867. करेक्ट, दिस इज द करेक्ट आंसर. कौन सी फाउंडर प्रार्थना समाज दे? आई थिंक हूने आप किया है. अगेन, जो स्टार्टिंग तो जुड़े हुए सैशन के, दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू. हु वॉज द फाउंडर ऑफ प्रार्थना समाज? आत्माराम. करेक्ट. मूविंग ऑन, रामकृष्ण मिशन वॉज फाउंडेड बाय स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंसा, देन शारदा देवी, एंड देन वी हैव इज महेंद्र नाथ गुप्ता. चलो जी, गो ऑन, गिव द आंसर्स. रामकृष्ण मिशन किने फाइंड कीता सी? क्विक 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 आंसर्स एवरीबडी. रामकृष्ण मिशन वॉज फाउंडेड बाय हूम? ए, स्वामी विवेकानंद. ओके, नाउ अनदर क्वेश्चन फॉर यू. कि दे बर्थ एनिवर्सरी नू असी एज अ यूथ डे सेलिब्रेट करते हाँ इंडिया विच. द बर्थ एनिवर्सरी ऑफ हूम इज सेलिब्रेटेड एज नैशनल यूथ डे इन इंडिया, एंड नैशनल यूथ डे किस दिन मनाया जाता है? विवेकानंद. करेक्ट. किस डे नू मनाया जाता है यूथ डे? लेट अस रिवाइज सम डेज. विवेकानंद इज करेक्ट. किस डे नू मनाया जाता है? हाँ जी, विवेकानंद जी, करेक्ट. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर्स दो. हु अमंग द फॉलोइंग फाउंडेड आत्मीय सभा? बाल गंगाधर तिलक, राजा राम मोहन रॉय, महादेव गोविंद रानाडे, एंड देन स्वामी विवेकानंद. 12 जनवरी. करेक्ट. 12th ऑफ जनवरी नू असीं मनाने हां नैशनल यूथ डे विवेकानंद दे बर्थ एनिवर्सरी ते. ओके, फाउंडेड आत्मीय सभा. हु हैज फाउंडेड द आत्मीय सभा? ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू. राजा राम मोहन रॉय. ओके. बी, 1815 विच आत्मीय सभा जड़ी है ओ फाउंड कीती गई सी. ओके, करेक्ट. मेन पर्पस वॉज टू टॉक अबाउट द रिलीजियस टेक्स्ट्स एंड किवें उन्होंने इंटरप्रेट करना है. दिस वॉज बाय राजा राम मोहन रॉय. एंड विच ईयर? 1815. ओके, मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन. हु गेव द टाइटल ऑफ राजा टू राम मोहन रॉय? सिंपल क्वेश्चन, अखा बंद करके आंसर देने वाला क्वेश्चन. औरंगजेब, रॉबर्ट क्लाइव, महात्मा गांधी, मुगल एम्परर अकबर टू. सिंपल, वेरी सिंपल क्वेश्चन. क्विक आंसर्स दे दो सारे. ओके, राइट. ओके, अकबर टू. अ लिटिल बिट ऑफ आई विल गो टू द हिस्ट्री. एक फेस्टिवल आप पढ़ते हैं हिस्ट्री विच, फूलों की सैर. तो जिन्होंने पहली बार सुने वो भी हाथ खड़ा कर सकते हैं. फूलों की सैर एक फेस्टिवल है, उन्हों एक मुगल किंग ने स्टार्ट किया सीगा. हु वॉज दैट मुगल किंग? ये कुछ बहुत सिलेक्टिव क्वेश्चन है, सिलेक्टिव इन्फॉर्मेशन है विच आई एम ट्राइंग टू कवर, ताकि तुम मैक्सिमम एटलीस्ट सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स आज खत्म करके जाओ. इफ यू कैन टेल मी. अकबर, हरप्रीत सिंह इज आंसर. करेक्ट, वेरी नाइस. नेक्स्ट, बहिष्कृत हिताकरणी सभा इज रिलेटेड टू विच अमंग द फॉलोइंग लीडर्स? महात्मा गांधी, बी आर अम्बेडकर, तेज बहादुर सप्रू, एंड देन वी हैव इज सी आर दास. येस, इट इज़ अकबर. हाँ जी, अकबर इज करेक्ट. यूजली जो आंसर होंगे ना, आई ट्राई टू आस्क एडिशनल क्वेश्चन ओदे रिलेटेड ही, ठीक है, बट एवरी टाइम नहीं होगा. हु इज एसोसिएटेड विद बहिष्कृत हिताकरणी सभा? बाबा साहेब अम्बेडकर. ओके, बी आर अम्बेडकर. इट वॉज इन
23, it was in 1923 a setup kiti gayi si. Even lower class of society nu vi equality di taraf leke aana, theek hai. Downtrodden logan di economic status nu kivein improve kita jayega, e kuch aims sige is sabha de. 1923 B.R. Ambedkar, theek hai ji. Okay, moving on. The Asiatic Society of Bengal was founded by C.F. Andrews, Raja Ram Mohan Roy, Sir William Jones, then William Marshall. Asiatic Society of Bengal. It was founded at Fort William, Calcutta. Who founded this? Go on. I think 1784 find kiti gayi si, if I am not wrong. Kiran Deep says B. Raja Ram Mohan Roy. C. William Jones. Correct. Answer to this question is C. William Jones was the founder of Asiatic Society of Bengal. 1784. Okay. Moving on. Who was the founder of Ramakrishna Mission? Already kita hai. Ramakrishna Paramhansa, Swami Vivekanand, Rabindranath Tagore, Devendranath Tagore. Quick answers. Hune hune kita hai. I want real quick answers from you. Ramakrishna Mission was founded by B. Okay. Another question coming your way. Ramakrishna Mission jada hai, idha headquarter kithe hai? Where was the headquarter of Ramakrishna Mission? Idha answer sabda theek hai. Swami Vivekanand correct hai. Theek hai, birth anniversary, National Youth Day, 12th of January. Okay, headquarter kithe si? Let us see kaun sab to pehla answer karda hai. Howrah, West Bengal. Theek hai? Haan ji, Belur Math. Yes, Radhika Math tha kuch. It was Belur Math, West Bengal. Theek hai ji? Okay, good. Even if Math yaad hai. Next. Pledge movement was founded by hun jinna ne pehli baar sunya pledge movement bare oh bhi hath khade kar sakde hain. M.G. Ranade, Raghunath Rao, Khudiram Bose, Charu Lal Mehta, and then Dada Bhai Naroji. Pledge movement. Options are in front of you. Go on. Answers fatafat deo. Pledge movement. The founder kaun rahe hai? Main aim jada hai pledge movement, that was to ban, apni awaz uthao against the child marriage. Theek hai ji, pledge movement da naam jado bhi tonu pata lage, jado bhi sunan nu mile, it was associated with M.G. Ranade and Raghunath Rao. Main aim was ki child marriage they against sab united khade hon. Theek hai? Okay, you have got the correct answers. Vandana Rowley, Kirandeep Singh, Nitish. Yes. Moving on. Who founded Satya Shodhak Samaj? B.R. Ambedkar, Gopal Hari Deshmukh, Sri Narayan Guru, and then Jyotiba Phule. Quick. Satya Shodhak Samaj. Maharashtra, which also place we dekh lo edi. Place is Maharashtra. It was founded by whom? Jyotiba Phule. Okay. D. Jyotiba Phule. Correct. Answer is D. इधर दूसरा नाम Seekers of Truth भी है. सत्य शोधक समाज. सत्य का मीनिंग ना ट्रुथ. Seekers of Truth. ठीक है. अगर इंग्लिश कभी आ गया कि Seekers of Truth समाज, इट इज सत्य शोधक समाज ओनली. नेक्स्ट. Dash was the founder of Shuddhi movement. Swami Dayanand Saraswati, Swami Vivekanand, Ishwar Chandra Vidyasagar, and then we have his Raja Ram Mohan Roy. Shuddhi movement the naal kaun associated hai? Shuddhi karan yani ki purification the naal kaun associated hai? Who started this movement? Jede Hindus nu Muslims convert kar deta gaya si, ona lai a Shuddhi movement was started by Swami Dayanand Saraswati. Shuddhi karan, purification,
ठीक है जी, ओके, यस, अमन, साक्षी, वंदना, करेक्ट. मूविंग ऑन. स्वामी विवेकानंद इस्टैब्लिश रामकृष्ण मिशन इन, हूँ रामकृष्ण मिशन द ईयर आ गया 1897, 1899, 1882 एंड देन वी हैव इज 1876. रामकृष्ण मिशन वॉज फाउंडेड बाय, फाउंडेड इन विच ईयर? ओके, वी हैव गॉट ए आंसर फर्स्ट, 1897. ओके, करेक्ट आंसर इज ए. ठीक है जी, ईयर्स याद करने बहुत इंपॉर्टेंट है. टाइम एंड अगेन कर्नोलॉजी सेट करने वाला जड़ा क्वेश्चन है जरूर आंदा है. नेक्स्ट, विच इंडियन सोशल एक्टिविस्ट एंड पॉलिटिशियन लेड द सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट और द्रविडियन मूवमेंट अगेंस्ट ब्राह्मणिज्म? ब्राह्मण जिन्ने भी रिचुअल्स है, कर्मकांड है, ठीक है, उन्होंने अगेंस्ट दिस मूवमेंट वॉज स्टार्टेड बाय हुम? सी राजा गोपालाचारी, देन वी हैव विस पी थंगैरिया शेट्टी, देन वी हैव विस सी अन्नादुराय एंड देन वी हैव विस रामास्वामी. गो ऑन. बी ईवी रामास्वामी नायकर का नाम नहीं सुने सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट के नाल? सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट तो बहुत बेसिक है व्हेन यू आर स्टडिंग सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट. शॉर्ट नाम आ गया, डिड यू गेट कन्फ्यूज्ड? ऑल्सो इन्हों का दूसरा नाम की सी? पेरियार. ठीक है जी, ब्राह्मणिज्म दी रिचुअल्स अगेंस्ट दिस सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट वॉज स्टार्टेड. डी इज द करेक्ट आंसर. ओके, मूविंग ऑन. हु गेव द स्लोगन बैक टू वेदास? आई डोंट थिंक मैंने ऑप्शन भी रीड करने की लड़ है. बैक टू वेदास किन्ने दिता सगा? कैन यू टैल मी हु गेव दिस बैक टू वेदास? सी. ओके, बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन आ गया है ना. ओके, एक क्वेश्चन योर वे, दिस क्वेश्चन जो इहदा आंसर आई विल टेल यू, सी स्वामी दयानंद सरस्वती. एक क्वेश्चन योर वे बिकॉज एक ईजी क्वेश्चन सी. फर्स्ट एंड लास्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया कौन सी? आई विल कॉम्पेंसेट दिस ईजी क्वेश्चन, डोंट वरी. फर्स्ट एंड लास्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया कौन सी? लेट अस सी कौन पहले आंसर करता है. आई विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. हु अमंग द फॉलोइंग वॉज फाउंडर ऑफ ब्रह्मो समाज? अगेन सिंपल ईजी क्वेश्चन. सी राजा गोपालाचारी, करेक्ट, वेरी गुड. राजा गोपालाचारी, इट्स नॉट माउंटबेटन. इंडिपेंडेंट इंडिया, फर्स्ट एंड लास्ट गवर्नर जनरल. ओके, इधर आंसर दे दो. फाउंडर ऑफ ब्रह्मो समाज. इट इज सी राजा गोपालाचारी. गो ऑन. हु अमंग द फॉलोइंग वॉज द फाउंडर ऑफ ब्रह्मो समाज? सिंपल क्वेश्चन. डी राजा राम मोहन रॉय. ओके जी, ओके. नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग इज नोन टू हैव फाउंडेड अकेडमिक एसोसिएशन? हेनरी विवियन डेरोजियो, मधुसूदन आटा, देन मदन मोहन तर्कलांकर एंड डी वी हैव इज सुरेंद्र नाथ टैगोर. हु इज नोन टू हैव फाउंडेड अकेडमिक एसोसिएशन? गो ऑन. ये जिन्होंने पहली बार सुने वो भी आंसर हाथ खड़े कर लो अपने. फाउंडर ऑफ अकेडमिक एसोसिएशन ए, हेनरी विवियन डेरोजियो. ओके, दिस वॉज स्टार्टेड बाय हिम अलोंग विद द स्टूडेंट्स जो रेडिकल स्कूल ऑफ थॉट नो टुगेदर सपोर्ट करते सी. ठीक है, ए इज द करेक्ट आंसर, वेरी गुड. ओके, देन हु अमंग द फॉलोइंग हैज रिटन गुलाम गिरी? ईश्वर चंद्र विद्यासागर, आचार्य विनोबा भावे,
ज्योतिबा फूले एंड देन वी हैव इज दादू दयाल. गुलाम गिरी किने लिखी है? सिंपल क्वेश्चन है, आई डोंट थिंक कि किसी का भी रॉन्ग आंसर आएगा. गुलाम गिरी फूले, ज्योतिबा फूले, करेक्ट. ओके, हु इज रिगार्डेड एज मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया? हु इज रिगार्डेड एज मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया और फादर ऑफ इंडियन रेनेसा भी किया जाता है. ऑप्शंस, एम जी रानाडे, महात्मा गांधी, केशव चंद्र सेन एंड देन वी हैव इज राम मोहन रॉय. सी वॉज द करेक्ट आंसर फॉर द प्रीवियस क्वेश्चन. ओके, आंसर इज राम मोहन रॉय. ओके, वी आर डन विद द एम सी क्यूज फॉर द डे. वेट फॉर 2 मिनट्स, एक स्मॉल मैराथन कर दें रिविजन द एंड देन वी विल आई से यू बाय. ठीक है जी, ओके. हिंदू सक्सेशन एक्ट द साल केड़ा सीगा? इन विच ईयर हिंदू सक्सेशन एक्ट वॉज पास्ड? क्विक आंसर चाहिए, आई विल जस्ट बी हेयर फॉर 2 मिनट्स एंड देन वील से बाय. हिंदू सक्सेशन एक्ट द ईयर जड़ा है वो केड़ा सी? क्विक आंसर्स, 1956. ओके, मुक्ति मिशन पुणे विच इस्टैबलिश किया गया सी बाय हूम? पंडिता रामाबाई, स्वामी दयानंद सरस्वती एंड देन वी हैव इज ज्योतिबा फूले. गो ऑन. मुक्ति मिशन वॉज फाउंडेड इन पुणे बाय रामाबाई, करेक्ट. यूथ डे किस दिन मनाया जाता है? नेशनल यूथ डे. एवरी वन टेक पार्ट, थोड़े वास्ते टेस्ट है. आई अश्योर यू आफ्टर दिस स्मॉल मैराथन तुम कॉन्फिडेंट फील करोगे. ठीक है, यूथ डे किस दिन मनाया जाता है? ओके, हु इज पॉपुलरली नोन एज लोक हितवादी? गीत रौली, किरणदीप, करेक्ट. ओके, वेरी नाइस. लोक हितवादी पॉपुलरली किनू कहने आप? पॉपुलरली लोक हितवादी इज कॉल्ड किनू कहने आप? गोपाल हरी देशमुख, करेक्ट. तत्व बोधिनी सभा, लास्ट क्वेश्चन. हु फाउंडेड तत्व बोधिनी सभा? 1839 इन कैलकटा. तत्व बोधिनी सभा वॉज फाउंडेड बाय हुम? दिस इज द लास्ट क्वेश्चन, आई प्रॉमिस. देवेंद्रनाथ टैगोर, करेक्ट. ओके, थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग देयर. At 12, there is going to be a session on Launchpad IAS for the topic of geography. Geography de basic MCQs apa discuss karange. Sare aajiyo geography de jinne bhi basic hai sare apa karange cover. Theek hai ji. And most important thing, hun aaj jinni bhi social reform movements kiti hai, it is recommended ki apa jado modern history cover karde ha, tapa spectrum cover karde modern history di, hai na? So माई गरंटी टू यू, अज जाके स्पैक्ट्रम पिछों की खोल के देख लियो जिते अपेंडिसिज एटसेट्रा दिते होंगे. वी हैव कवर्ड ऑल द इंपॉर्टेंट सोशो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स, बीट फ्रॉम NCERT, बीट फ्रॉम स्पैक्ट्रम, एवरीथिंग कवर्ड. दिस वॉज द टेस्ट फॉर यू. ठीक है जी, थैंक यू फॉर बींग देयर. आई विल सी यू एट 12 टुडे. हैव अ गुड डे, बाय.